और फिर बात करेंगे भोपाल की। आपको बता दें कि भोपाल रेंज की यहाँ पर डीआईजी डॉक्टर संजीव तिवारी 2 दिन के वार्षिक निरीक्षण पर विदिशा पहुंचे। आपको बता दें कि यहाँ पर पुलिस लाइन परेड ग्राउंड पर जो है बलवा ड्रिल, यहाँ पर ड्रिल का भी आयोजन किया गया, जिसमें कुछ पुलिसकर्मी आंदोलनकारी बने थे और जो कि अपनी मांगों को लेकर उग्र हो रहे थे। तो हम यहाँ पर पुलिस के अधिकारियों को उन्हें शांत करने, समझाने और साथ ही बलवा कर रहे यहाँ पर लोगों को यहाँ पर खदेड़ने के लिए भी निर्देशित किया गया। इस दौरान यहाँ पर गोली चलाने से आंसू गैस की गोले और साथ ही लाठीचार्ज भी किया गया। इस दौरान इस बात पर भी गौर किया गया है कि यहाँ पर जो है जिस तरीके से यहाँ पर हल्ला हो रहा है उसको शांत करते हुए इस समय जो है आम नागरिकों को सुरक्षित भी रखना है। आपको बता दें कि यहाँ पर बलवा ड्रिल के समय डीआईजी डॉक्टर संजीव तिवारी, एसपी मोनिका शुक्ला सहित जिले भर के यहाँ पर पुलिस अधिकारी मौजूद थे।